हाय गाइस, इस वीडियो में इस लड़की के पास एक स्मार्ट वॉच होती है तो ये लड़का मांगता है लेकिन ये लड़की नहीं देती और उसका मजाक भी उड़ाती है। तो ये लड़का वहाँ से चला जाता है, अपने बड़े भाई के पास जाकर उससे जिद करता है कि मेरे लिए वॉच खरीदो। तो ये लड़का एक रखले उठाकर उस पर पेंसिल के मारे से कुछ बनाना शुरू कर देता है। अगर आपको समझ जा चुका है कि क्या वाला है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बता दें। ये बंदा एक ऐसी वॉच बनाने वाला है, ऐसी कलाकारी करने वाला है जो आपने पहले कभी नहीं देखी होगी। अगर मेरी बात पे आपको नहीं है तो इस वीडियो को एंड तक देखो, आपको पता चल जाएगा इस बंदे का क्या। मुझे लगता है कि इस बंदे में औकात टैलेंट है। अगर आप भी इस लड़के की तरह अपने भाई से प्यार करते इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब किया। तो इसने एक वॉच तैयार कर दिया जिसको अपने भाई को दे दी, वो बहुत खुश हो चुका है।